अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करना सारे भरा ठीक ठाक होने जी। यार चेक करो जी, अशके का पिस्टन सीज होया है जी, चेक कर रहे हो जी। ये सीज जनाब क्यों होया वा, इधर साइड बिल्कुल ठीक है, देख रहे हो फ्रेश है माशाल्लाह। तो यार देखो सीज है, ये सीज क्यों होया वा, इसकी केड़ी वजह वा की रीज़न है, इस वीडियो में देखेंगे इंशाल्लाह। वीडियो पूरी वाच करनी है जी। तो ये देख रहे हो इसका जो मसला था ना, हमने जो इसका फॉल्ट निकाला, ये देखो भाई ने इसका कहीं ना काम करवाया था तकरीबन 4-5 महीने पहले। तो इसका जो फॉल्ट है वो ये है, ये देखो इसकी जो एल पंप वाली गरारी है ना, ये टूटी हुई है। आप देख रहे हो ना, ये देखो दोस्त, ये देखो इसकी जो गरारी है ये बिल्कुल टूटी पड़ी थी। जब ये फ्री हो गया तो इसका एल पंप बंद हो गया तो गाड़ी सीज हो गई। देख रहे हो इसकी बात करने का मकसद ये है, जब भी आप काम करो चाहे टाइमिंग चैन कोटे डालो, ये वाली गरारी लाजमी चेक करो। इसके ऊपर टेढ़ आ रही है ये देखो, आप इसको चेंज कर दो। ये कितने के तकरीबन 150 की आती है, 170 रुपये की आती है, ठीक है। अगर आप जब भी टाइमिंग चैन डालते हो या डलाते हो, जितने भी भाई मेरे देख रहे हैं वीडियो हमारी, उनसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, जब भी आप टाइमिंग चैन डालो या टाइमिंग चैन नहीं डलाओ तो आपने ये वाली गरारी न्यू लाजमी डाल, ठीक हो गया। ये बाज़ार से आपको 150 की मिल जाएगी ईजी, ठीक हो गया। तो आपने इसको लाजमी ये चेंज करना है। ये चेंज करने का ये फ़ायदा होगा, ये देख रहे हो पिस्टन, ये आपका पिस्टन, ये बड़े नुकसान से आप बच जाओगे। तो वीडियो बनाने का ये मकसद था, मैंने कहा चलो भाई सारा मसला शेयर करते हैं। तो इसके अंदर इसका मसला था कि एल पंप की गरारी इसकी टूटी है, ये देखो ये टूटी है, तो इसको पिस्टन को उसने काम लगा दिया। एल पंप बंद हो है तो पिस्टन को उसने काम लगा दिया जी। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया, थैंक यू।